हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का स्टूडेंट जोन की एक नई वीडियो में, जिसमें हम बात करने वाले हैं एसएससी कांस्टेबल जीडी के फाइनल रिजल्ट के बारे में। जी हाँ दोस्तों, एसएससी कांस्टेबल असम राइफल का फाइनल रिजल्ट जारी हो चुका है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आपको अपना रिजल्ट कहाँ से चेक करना है और कैसे चेक करना है। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले इस वीडियो का पूरा देखिएगा फ्रेंड्स, और दोस्तों चैनल में है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, जिससे आपको गवर्नमेंट जॉब और एजुकेशनल जुड़ी पल पल की खबर की अपडेट मिल सके। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम गवाए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कि हम एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट ssc.nic.in पे पहुंच चुके हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कि इसके रिजल्ट सेक्शन में एसएससी कांस्टेबल का यहाँ पे रिजल्ट फाइनल रिजल्ट जारी किया गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, इसका जो अपलोडिंग डेट है रिजल्ट का वो आप लोगों को कल जारी किया गया है। देख सकते हैं फ्रेंड्स कि 20/6/2019 को इसका रिजल्ट जारी किया गया है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को बता दूं कि इसमें सर्वर प्रॉब्लम होने की वजह से इसका साइट ओपन नहीं हो रहा था। तो फाइनली दोस्तों अब इसका साइट ओपन हो चुका है। तो यहाँ पे आप लोगों को मैं बता दूं कि आपको अपना रिजल्ट कैसे चेक करना है। तो दोस्तों सबसे पहले मैंने आप लोगों को डिस्क्रिप्शन पे लिंक दे रखा है। तो दोस्तों आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन पे जाना है। वीडियो को डिस्क्रिप्शन में जाने के बाद सिंपली लिंक में क्लिक करना है। तो फ्रेंड्स जैसे ही क्लिक करिएगा तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पे आप लोगों को मैं बता दूं फ्रेंड्स कि सबसे पहले आपको रिजल्ट सेक्शन, यहाँ पे जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं कि रिजल्ट ये जो सेक्शन है इसमें आप लोगों को क्लिक करना है फ्रेंड्स। रिजल्ट सेक्शन में क्लिक करने के बाद आप लोगों के सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे देख लीजिए फ्रेंड्स, कांस्टेबल जीडी लिखा हुआ एक ऑप्शन है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं कांस्टेबल जीडी एक लिखा हुआ है, इसमें आप लोगों को क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करिएगा फ्रेंड्स तो आपके सामने यहाँ पे मैं आप लोगों को बता दूं फ्रेंड्स कि एसएससी की तरफ से जो जीडी कांस्टेबल का रिजल्ट जारी किया गया है, यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें आप लोगों का लिस्ट 1, लिस्ट 2, उसके बाद लिस्ट 3, यहाँ पे देख लीजिए लिस्ट 1, लिस्ट 2, लिस्ट 3, इसी तरह से आप लोगों का यहाँ पे 8 लिस्ट दिया गया। जी हाँ दोस्तों, 8 लिस्ट जारी किया गया है एसएससी के फाइनल रिजल्ट को लेकर। तो दोस्तों आपको अपना रिजल्ट चेक करने के लिए यहाँ पे आप देख सकते हैं, जैसे कि लिस्ट 1 में आप क्लिक करिएगा तो यहाँ पे आप लोगों के सामने राइट अप, उसके बाद रिजल्ट। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे रिजल्ट के सेक्शन में क्लिक हियर लिखा हुआ है, तो क्लिक हियर पे आप लोगों को क्लिक कर लेना है फ्रेंड। जैसे ही क्लिक करिएगा फ्रेंड्स तो आपके सामने यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका रोल नंबर और फिर आपका नाम के हिसाब से यहाँ पे रिजल्ट जारी किया गया है। तो इसी तरह से आपको अपना रिजल्ट चेक करना है। यहाँ पे आप लोगों को मैं बता दूं फ्रेंड कि सबसे पहले सीरियल नंबर, फिर रोल नंबर, फिर आप लोगों का कैटेगरी यहाँ पे दिया हुआ है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे आप लोगों को दिखा देता हूँ फ्रेंड्स कि यहाँ पे देख लीजिए सीरियल नंबर, रोल नंबर, फिर कैटेगरी, उसके बाद नेम आप लोगों का नाम दिया हुआ है। तो इसी तरह से आप लोगों का यहाँ पे रोल नंबर दिया हुआ है फ्रेंड्स। इसी तरह से आपको अपना रिजल्ट चेक करना है। यहाँ पे आप लोगों को मैं बता दूं फ्रेंड्स कि अगर आपका लिस्ट 1 में अगर नाम नहीं है, ठीक है, तो आप लिस्ट 2 में इसी तरह से आप क्लिक हेयर करके यहाँ पे जो रिजल्ट का है इसमें आप लोगों को क्लिक हेयर करना है। उसके बाद आप लोगों के सामने पीडीएफ फाइल ओपन हो जाएगा। तो इसी तरह से आप लोगों को यहाँ पे अपना रिजल्ट चेक करना है फ्रेंड। तो फ्रेंड्स यही था आज का अपडेट। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कर दिए, और दोस्तों इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।